Hello dear 10thies, I am Mrs. Ekta Kaur with my new one video of biology for the chapter life processes. In this video, I am going to explain you about the important questions. As already I have given the important questions from the first topic nutrition. So now get ready to see the important questions from the topic respiration. So here, your question number one is, why do organisms need food? Your answer can be, organisms need food for obtaining energy to perform the vital functions. So, why did I ask this question in the topic respiration? क्योंकि बच्चों मैंने आपको अपनी वीडियो में एक्सप्लेन किया है कि हम खाना किस लिए खाते हैं, हम सांस किस लिए लेते हैं. तो फर्स्ट थिंग इज कि हम खाना खाते हैं एनर्जी लेने के लिए, और वो एनर्जी हम कब ले सकते हैं, जब हम ऑक्सीजन ले रहे हैं. तो ऑक्सीजन हम किसकी हेल्प से लेते हैं, ऑक्सीजन हम केवल लंग्स की हेल्प से ही ले सकते हैं. सो दैट्स व्हाई वी कैन से that organisms need food for obtaining energy to perform the vital functions. As lungs are supporting to digest our food material. So here first we will come to know about the importance of food, and then we come to know about the importance of oxygen. Now question number two is, what is our respiratory substrate? Your answer is, the substance used by the cell to derive energy is called a respiratory substrate. तो वो सब चीजें जिनसे हमें एनर्जी मिल रही है, या हमारी एक सेल को एनर्जी मिल रही है, that is named as respiratory substrate. Question number three is, how does food yield energy? अब कोई भी फूड हमें एनर्जी कैसे देता है? Food is broken energy in the form of ATP. यहां पर फूड ब्रेक डाउन हो रहा है. आपको मैंने बताया कि ब्रेक किसकी वजह से हो रहा है, इट इज ब्रेकिंग बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन. अब वो ऑक्सीजन से ब्रेक होने के बाद जो हमें एनर्जी देगा, उसको हम एटीपी यूनिट में काउंट करते हैं. जैसे कि हमारे पास बहुत अलग अलग यूनिट्स होती हैं, किसी चीज़ का हमें वेट करना है तो हम उसको किलोग्राम में वेट करेंगे, कोई लिक्विड मटेरियल है उसको हम लीटर में वेट करेंगे, हमें कैलोरीज को देखना है तो हम जूल में बात करेंगे. लेकिन जब हम अपने बॉडी की एनर्जी के लिए बात करते हैं, देन वी यूज द यूनिट दैट इज कॉल्ड एटीपी. व्हाट इज एटीपी? एटीपी इज नोन एज एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट. आप मेरी वीडियो में जब आप देखेंगे, देन यू विल गेट द डिटेल स्टडी अबाउट दिस. Now see the question number four. Name the various parts of the respiratory tract. अब आपसे यहाँ पर बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं सभी parts जो respiratory tract में participate करते हैं. वो क्या क्या हो सकते हैं? The various parts of the respiratory tract are nose, pharynx, glottis, larynx, trachea, bronchus, bronchioles, alveolar ducts and alveoli. तो आपको ये इसी सीक्वेंस में याद करने चाहिए. ऐसा नहीं करें कि आप पहले नोज लिखें, फिर alveoli लिखें, फिर pharynx लिखें और फिर alveolar ducts लिखें. No, it will be the wrong method. As we are entering from the nose, then we are reaching to the pharynx, then the glottis, and till alveoli we are reaching inside the lungs. So we should try to learn the same sequence. According to the diagram,
easily you can learn this. Now see the question number 5. Name a few respiratory substrates. Which of them is most commonly used? अब आपसे रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स पूछे जा रहे हैं. अभी आपको बताया गया था कि व्हाट आर रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स, दैट मींस दो सब्सटेंस विच आर प्रोवाइडिंग अस एनर्जी आर कॉल्ड द रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स. सो हियर नाउ यू आर नोइंग द नेम ऑफ द रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट. एज कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन्स आर सम ऑफ द रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट. The most commonly used of them is glucose, which is a kind of carbohydrate. तो यदि हमें एनर्जी चाहिए तो सबसे ज़्यादा और सबसे सफिशेंट एनर्जी हमें कार्बोहाइड्रेट से मिलती है. Later on, we get the energy from fats also. And after that, protein is also a part of respiratory substrate because it is not providing us energy, but it is repairing our damaged cells. ये हमारी जो इम्यूनिटी है उसको स्ट्रॉन्ग करने का काम करता है. सो हियर आर 3 रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स एंड प्रोटीन्स, इन विच ग्लूकोज इज द मेन कार्बोहाइड्रेट विच वी आर गेटिंग कंटिन्यूअसली इन आर डेली रूटीन. नाउ सी द क्वेश्चन नंबर 6. Give the general equation for respiration. So, बच्चों आपको ये equation बहुत अच्छे से याद कर लेनी है. This equation is C6H12O6 plus 6O2. It gives 6CO2 plus 6H2O and 38 ATP. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यदि ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल है तो वो 6 मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करता है और इसके साथ रिएक्शन के साथ ही ये 6 कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स देता है, साथ ही 6 वाटर के मॉलिक्यूल्स अलग करता है और आपको 38 एटीपी एनर्जी प्रोवाइड करता है. तो ये नंबर आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से आपको 38 एटीपी एनर्जी मिलती है. नाउ सी द क्वेश्चन नंबर 7. Which type of respiration is more efficient, aerobic or anaerobic? Why? आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि aerobic और anaerobic respiration में से कौन ज़्यादा efficient होता है. मैं आपको थोड़ा सा rewind करा देती हूँ. Aerobic respiration complete in the presence of oxygen. That means कि जितने भी higher organisms होते हैं उन सभी में aerobic respiration present होता है. And anaerobic respiration present in the lowermost categorized organisms and it occurs in the absence of oxygen. तो anaerobic में oxygen की आवश्यकता नहीं होती है जबकि aerobic में oxygen की आवश्यकता होती है. चलो अब हम इसका आंसर देखते हैं. Aerobic respiration is more efficient as it produces 38 ATP molecules for every molecule of glucose used up. तो जो aerobic respiration है वो सभी complex या higher organisms में present होता है. अभी आपने equation में भी देखा था कि एक glucose molecule से हमें 38 ATP molecule energy मिलती है. Energy हमें किसकी form में मिलती है? Glucose की form में. So that's why it is more efficient. अब मैं आपको बताती हूँ कि एनोरबिक में आपको कितनी एनर्जी मिलती है. वेयर एज एनोरबिक रेस्पिरेशन यील्ड्स ओनली 2 एटीपी मॉलिक्यूल्स फॉर ईच मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज. और जबकि एनोरबिक रेस्पिरेशन में केवल हमें 2 एटीपी मिलती है, इस तरह का रेस्पिरेशन यीस्ट जैसे ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट होता है. तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिफरेंस, 38 एटीपी आर मोर देन द 2 एटीपी. That's why aerobic respiration is more efficient than the anaerobic respiration. Now, let's see the next. So, your question number 8 is,
वॉट इज द रेस्पिरेटरी सर्फेस? अब आपसे रेस्पिरेटरी सर्फेस के बारे में पूछा जा रहा है. नाउ लेट्स सी द आंसर. द एरिया वेयर द गैसियस एक्सचेंज टेक्स प्लेस इज कॉल्ड द रेस्पिरेटरी सर्फेस. तो वो एरिया जहां से गैसियस एक्सचेंज इजीली हो सकता है वो सभी एरियाज रेस्पिरेटरी सर्फेस कहलाते हैं. नाउ सी द क्वेश्चन नंबर 9. वॉट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन आइडियल रेस्पिरेटरी सर्फेस? अब आपसे पूछा जाएगा कि रेस्पिरेटरी सर्फेस की करेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, जिनके बेसिस पर आप उसे रेस्पिरेटरी सर्फेस कह सकते हैं. चलिए अब इसका आंसर याद करते हैं. द रेस्पिरेशन सर्फेस शुड हैव द फॉलोइंग करेक्टरिस्टिक्स. अब यहाँ पर मैं आपको कुछ करेक्टरिस्टिक्स बता रही हूँ, उन्हें आप बहुत अच्छे से याद करेंगे. फर्स्ट पॉइंट इज इट शुड बी परमिएबल टू द गैसेस. वॉट इज द मीनिंग ऑफ परमिएबल? परमिएबल मीन्स इट मस्ट हैव द स्मॉल पोर्स टू पास द गैसेस. गैसेस को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए वहां पर छोटे छोटे पोर्स होने चाहिए, तब हम उसको रेस्पिरेटरी सर्फेस कह सकते हैं. And then it can be exchange of gases. Now see the next one. It should be thin to allow effective diffusion. Now what is diffusion? So diffusion is the exchange of gases from one layer to the another layer. And it must be thin, 1 millimeter or less. क्योंकि जो gases हैं उनका flow हमारी body में continuous हो रहा है. तो यदि ये बहुत ज़्यादा थिक होंगी तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा. ठीक है, तो कंटिन्यूस हमारी बॉडी को गैसेस चाहिए, इसलिए ये कैसी भी होनी चाहिए, इट मस्ट बी वेरी थिन, देन ओनली इट कैन कंट्रोल अ इफेक्टिव डिफ्यूजन इन आर बॉडी. नेक्स्ट इज इट शुड बी रिचली सप्लाइड विद ब्लड वेसल्स और बॉडीली फ्लूइड्स टू अलाउ मैक्सिमम अपटेक ऑफ ऑक्सीजन इन मिनिमम टाइम. अब जो भी हमारी बॉडी में फंक्शनिंग हो रही है वो ब्लड वेसल्स की वजह से ही हो रही है, क्योंकि ब्लड वेसल्स आर कैरिंग द ब्लड हियर एंड देयर टू प्रोवाइड अस एनर्जी. और हमारी बॉडी अंदर से ड्राई नहीं है, वी आर हैविंग अ फ्लूइड इनसाइड आवर बॉडी. तो यदि हमारी बॉडी में ब्लड वेसल्स ब्लॉक नहीं है, किसी भी तरह का स्मोक हमारी बॉडी में नहीं है, इम्प्योरिटीज हमारी बॉडी में नहीं है, हम एक डिसिप्लिन लाइफ के साथ में रहते हैं, हम बहुत ज़्यादा फैटी फूड नहीं खा रहे हैं, तो हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं वो ब्लॉक नहीं होंगी. एंड इट विल अलाउ द गुड सप्लाई ऑफ ब्लड इन आर बॉडी एंड वी कैन मेक द गुड काइंड ऑफ फ्लूड इन आर बॉडी. जब हमारे पास ये दोनों ही चीज़ें होंगी तो बहुत कम टाइम में हमारी बॉडी में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता रहेगा. सो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द रेस्पिरेटरी सर्फेस. You should learn it well. Question number 10 is, how does gaseous exchange take place in the lower plants? अब आपसे lower plants के बारे में पूछा जा रहा है कि उनमें gaseous exchange कैसे होता है. चलिए अब इसको याद कीजिए. In lower plants, exchange of gases take place through the जनरल बॉडी सरफेस एज दे आर नॉट हाईली मॉडिफाइड और स्पेशलाइज्ड. अब आपने प्लांट का स्ट्रक्चर देखा है, प्लांट का स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा स्पेशलाइज्ड नहीं होता है, हमारी तरह बहुत ज़्यादा इंटरनल ऑर्गन्स उनमें नहीं होते हैं. ठीक है, तो उनकी जो अपर सरफेस है वहाँ से या लोअर सरफेस है वहाँ से एक्सचेंज ऑफ गैसेज होता रहता है. इसमें स्टोमेटास और एपिडर्मिस हेल्प करते हैं. Let's see the next question. Now question number 11 is, which part of a plant is involved in the gaseous exchange? अब आपको बताना है कि प्लांट के कौन कौन से पार्ट हैं जो गैसियस एक्सचेंज में इन्वॉल्व होते हैं. चलिए इसका आंसर देखिए. The entire plant is involved in gaseous exchange as the leaves,
are having the stomatas. Stems are having the lenticels like pores and the general surface of the roots. तो यहाँ पर लीफ स्टेम और रूट दे आर द मेन पार्ट्स ऑफ द प्लांट्स. तो लीव्स के ऊपर जो पोर्स होते हैं वो स्ट्रोमेटा कहलाते हैं. दे आर एबल टू एक्सचेंज ऑफ गैसेस, आपने बहुत बार पढ़ा है. स्टेम होता है उसके ऊपर पोर्स होते हैं, उनको हम लेंटिकल्स कहते हैं. इसके अलावा प्लांट्स के पास स्पेशलाइज रूट्स भी होते हैं जिनमें बहुत सारी रूट्स तो सॉइल के अंदर या धरती के अंदर ही रहती हैं, लेकिन बहुत सारी स्पेशलाइज रूट्स भी होती हैं जो धरती के बाहर आके प्लांट ये इस प्रोसेस में हेल्प करती हैं. इन सब सीक्रेट्स के बारे में आप तब जान सकते हैं व्हेन यू विल ऑप्ट द बायोलॉजी आफ्टर द 10th क्लास. लेट्स सी द क्वेश्चन नंबर 12. हाउ डज कार्बन डाइऑक्साइड गेट ट्रांसपोर्टेड इन द ब्लड. अब आपसे पूछा जा रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड हमारी ब्लड में कैसे फ्लोट करती है. As it is in the form of gas, how can it mix with our blood? Now let's see the answer. Carbon dioxide is transported in the blood as bicarbonate ions in the plasma region of the blood. अब carbon dioxide bicarbonate ions की form में convert हो जाती है. After that, it can dissolve in the plasma as कार्बन इज वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट फॉर ऑल काइंड ऑफ फंक्शनिंग इन आवर बॉडी. दिस विल ऑल्सो यू विल कम टू नो इन द हायर क्लासेस इफ यू विल गो विद द बायोलॉजी. नेक्स्ट इज द क्वेश्चन नंबर 13. व्हाट इज इट. सो हियर इट इज आस्किंग व्हाट इज ब्रीथिंग. अब आपको बताना है ब्रीथिंग क्या होती है. अब आप कहेंगे कि मैम हम रेस्पिरेशन के बारे में तो पढ़ रहे हैं तो दैट इज कॉल्ड ब्रीथिंग, ठीक है, और ब्रीथिंग इज कॉल्ड द रेस्पिरेशन. तो यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. द मैकेनिज्म ऑफ टेकिंग इन ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इज कॉल्ड ब्रीथिंग. तो यहाँ पर ऑक्सीजन को अंदर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना केवल यही ब्रीथिंग कहलाता है. It is not the process of respiration. Respiration means utilization of the oxygen to digest the food material. So that's why it is a difference. तो आपको यदि इसका difference और अच्छे से याद करना है, just go to my channel and search the video and just learn about the difference between breathing and respiration. Now question number 14 is, What are nematophores? तो यहां पर आपको बताना है अबाउट द nematophores. Now see the answer. So plants which grow in salty water show specialized roots are called nematophores. तो कुछ plants होते हैं जो salty water में भी grow करते हैं, उनके पास कुछ specialized roots होती हैं, actually में वो nematophores कहलाती हैं. तो आपको ये बहुत ध्यान से याद रखना चाहिए. अब ये न्यूमेटोफोर्स होते कैसे हैं. दीज रूट्स आर ग्रोइंग आउट ऑफ द सरफेस ऑफ द वाटर विद न्यूमरस पोर्स ऑन देयर सरफेस. तो इन रूट्स के ऊपर बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं और ये पानी से बाहर आ जाती हैं, जिससे कि ये एयर के कॉन्टेक्ट में रहती हैं एंड देन दे कैन हेल्प इन द एक्सचेंज ऑफ गैसेस टू द सच काइंड ऑफ प्लांट्स. Now see the next one. So question number 15 is, how does exchange of gases take place in fish? अब आपको फिश में बताना है exchange of gases किस तरह से होता है. Fish have specialized organs called the gills for exchange of gases. आपको बहुत अच्छे से पता है कि जो गिल्स होते हैं, गिल्स आर हेल्पिंग इन द प्रोसेस ऑफ द फिश. अबाउट द गिल्स इन वन वीडियो आई हैव एक्सप्लेन्ड एंड आई हैव शोन आल्सो द स्ट्रक्चर ऑफ गिल्स. सो इफ यू आर क्रेजी अबाउट टू सी द गिल्स देन यू कैन वॉच दैट वीडियो आल्सो. नाउ लेट्स सी द क्वेश्चन नंबर 16.
फ्रॉम वेयर डू द फिश ऑब्टेन देयर ऑक्सीजन सप्लाई. अब फिशेस को ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है एज दे आर लिविंग इन द वॉटर. चलिए इसको भी हम देखते हैं. फिश यूटिलाइज द ऑक्सीजन डिजॉल्व इन द वॉटर इन विच दे लिव. तो क्योंकि फिश के पास नोज नहीं होती है सो दैट्स वाई दे आर हैविंग द गिल्स और वॉट एवर ऑक्सीजन इज डिजॉल्व इन टू द वॉटर दैट गेट यूटिलाइज बाई द फिश एंड ऑल द क्रिएचर्स दोज आर द एक्वेटिक. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 इज वॉट इज ऑपरकुलम. अब आपसे पूछा जा रहा है ऑपरकुलम तो आपको ये सभी टर्म्स याद रखना चाहिए. इट इज अ प्लेट लाइक कवर मेड अप ऑफ मसल्स एंड बोनी लेयर प्रेजेंट ऑन द आउटर साइड ऑफ द गिल्स. तो ये ऑपरकुलम इज द ओपनिंग ऑफ द गिल्स. ये इसको कवर करके रखता है. आपको इसमें पूरा डिटेल आपको मिल जाएगा. आप उस वीडियो को जाकर देखिए तो आपको ये प्लेट लाइक स्ट्रक्चर भी मैंने वहां पर शो किया हुआ है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 इज डिस्क्राइब इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन इन फिश. अब आपको ये दोनों ही डिफाइन करना है. दिस ऑल्सो आई हैव शोन विद द हेल्प ऑफ एक्टिविटी इन माई वीडियो. तो आपको यदि यहाँ से याद नहीं होता है तो जस्ट यू हैव टू वॉच देन ओनली यू कैन लर्न वेरी इजीली. तो आंसर क्या है इसका. वॉटर मूव्स थ्रू द गिल्स बाय द कोऑर्डिनेट एक्शन ऑफ माउथ एंड द ऑपरकुलम टेकिंग इन वॉटर एंड देयर बाई ऑक्सीजन इज कॉल्ड इंस्पायरेशन एंड एग्जिट ऑफ वॉटर इज कॉल्ड एक्सपायरेशन. तो जब वो वाटर के थ्रू ऑक्सीजन अंदर ले रही है दैट इज कॉल्ड द इंस्पायरेशन. और एक्सपायरेशन कब है जब उसने उसमें से डिजॉल्व ऑक्सीजन तो ले ली है और बाकी जितना बचा हुआ वाटर है उसको उसने अपनी बॉडी से बाहर निकाल दिया है दैट इज नोन एज एक्सपायरेशन. सो हियर इज द डिफरेंस बिटवीन इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 19. Which are the respiratory organs in man? अब आपको मैन में जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं यानी सांस लेने वाले ऑर्गन्स होते हैं उनके बारे में बताना है. तो यहां से आप याद करेंगे द रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स इन मैन आर द लंग्स. सो एज वी ऑल आर हैविंग वन पेयर ऑफ लंग्स नॉट वी आर ऑल द कॉम्प्लेक्स क्रिएचर्स. All the higher organisms are having the one pair of lungs. So these are the main respiratory organs in man. Now question number 20 is breathing and respiration are not synonymous. Why? अब आपसे वही question पूछा जा रहा है कि breathing और respiration को हम एक ही जैसा क्यों नहीं कहते हैं. ठीक है इसका रीजन आपको बताना है तो चलिए हम उसको याद करते हैं. सो रेस्पिरेशन इन्वॉल्व्स बोथ द मैकेनिकल एंड द बायोकेमिकल प्रोसेसेस वेयर एज ब्रीथिंग इज ओनली द मैकेनिकल और फिजिकल प्रोसेस ऑफ एक्सचेंज ऑफ गैसेस. अब रेस्पिरेशन में तो हमारा पूरा बॉडी का सिस्टम भी काम कर रहा है. हमारी बॉडी फूड ले रही है और उसको डाइजेस्ट किया जा रहा है जो हमारी बॉडी यूटिलाइज करती है. उसके बाद उससे जो निकलने वाली टॉक्सिसिटी है या तो वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस की फॉर्म में है या और गैसेस की फॉर्म में है तो वो हमारी बॉडी से बाहर निकाल दी जाती है. सो दैट मीन्स बोथ द मैकेनिकल एंड बायोकेमिकल प्रोसेसेस आर इन्वॉल्व इन द रेस्पिरेशन. लेकिन ब्रीथिंग हम केवल उसको बोलेंगे जिसमें या तो मैकेनिकल प्रोसेस या फिजिकल प्रोसेस ऑफ एक्सचेंज ऑफ गैसेस इन्वॉल्व होगा. ठीक है तो इट वॉज अबाउट द 20 क्वेश्चंस ऑफ रेस्पिरेशन.
In my next video, I am going to explain you more questions about the respiration, as these are important, but that respiration is a very elaborated topic. Few questions are not enough from this topic. So you have to learn 20 questions and then you have to wait for the next 20 questions. Have a nice day. Have a happy day. Bye-bye.